हे गाइस, दिस इज़ माय सुरजीत मिस्त्री। हमारी मैकेनिक यूट्यूब चैनल पर आप सभी को स्वागत है। दोस्तों, मैंने आज एक फिर से नया वीडियो लेके आया। इस वीडियो पर हम दिखाएंगे हीरो ग्लैमर बाइक का डिस्क ब्रेक शू कैसे सर्विस करें। तो हम पहला 13 नंबर और 12 नंबर की स्पैनर ले लिया। दोस्तों, 12 नंबर की स्पैनर से हम ये डिस्क मशीन को हम खोल लेंगे। खोलने का बाद इसका अंदर ब्रेक पैड रहते हैं। तो दोस्तों, ब्रेक पैड को हम निकाल लेंगे। कैसे निकालते हैं वो हम निकाल के आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप फुल नॉलेज के साथ हमारी ये वीडियो हम बना रहे। दोस्तों, हमारी वीडियो की साथ बनी रही है। वीडियो की स्किप मत करिए, स्किप कर दोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। पहला हम 12 नंबर स्पैनर से डिस्क मशीन का जो फ्रंट सस्पेंसर के साथ लगा हुआ रहता है 2 बोल्ट को हम खोल लिया। खोलने का बाद ये डिस्क मशीन को हम बाहर निकाल दिया। तो दोस्तों, पीछे एक पिन लगा हुआ रहता है। पिन को आपको स्क्रूड्राइवर से मार देना है, और नहीं तो छोटा कोई कील ले लेना है, कील से मारना है। ये एक लॉक लगा हुआ रहता है, स्प्रिंग लॉक। पहला हम स्प्रिंग लॉक को निकाल लेंगे। तो दोस्तों, स्प्रिंग लॉक को निकालने के लिए पहले हमें एक प्लास की ज़रूरत है। ये हम नोच प्लास ले लिया। ये नोच प्लस की मदद से हमें स्प्रिंग लॉक को निकाल लेंगे। ये लॉक लगा हुआ रहता है, इसीलिए ये जो एक पिन लगा हुआ रहते हैं दोस्तों, पिन इधर उधर हट ना जाए, इसीलिए ये लॉक पिन लगा हुआ रहते हैं। तो दोस्तों, लॉक पिन निकालने का बाद उल्टी साइड से आप पतली सी स्क्रूड्राइवर हो कि कील हो लगा के आपको हाथौड़ा मारना है। 2-3 हाथौड़ा मारने से ही ये पिन निकाल के बाहर आ जाएगा, तब भी आप ये ब्रेक पैड को निकाल पाओगे। तो दोस्तों, हमने जैसे कर रहा हूँ दोस्तों, बिल्कुल वैसे ही आपको करना है। तो दोस्तों, जो अभी तक हमारे चैनल पर नया है, चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया, तो दोस्तों हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और एक प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिए। और हमारी चैनल पर आपको साइकिल, मोटरसाइकिल, ई रिक्शा, इलेक्ट्रिक साइकिल, इलेक्ट्रिक हाफ मोटर रिपेयर कैसे करें, स्टेप बाय स्टेप फुल नॉलेज के साथ हमारे चैनल पर आपको वीडियो मिलते रहेगा। तो दोस्तों, हम ये पतली सा स्क्रूड्राइवर लगा के पिन की उल्टी साइड में हम हाथौड़ा मार दिया। ये देख लीजिए, हमारे ब्रेक पैड निकल गया। तो दोस्तों, ब्रेक पैड को हम थोड़ा घिस लेंगे, क्योंकि ये रेती लग के थोड़ा इधर उधर घिसाई हो गया, इसीलिए ये ब्रेक शू आवाज़ कर रहा है। तो दोस्तों, करके आवाज़ कर रहा है। ये आवाज़ बिल्कुल ही रिमूव हो जाएगा। तो आप देखते रहिए कैसे इसको घिसते हैं। हम लकड़ी का ऊपर रख दिया एक रेती वाला पेपर, उसका ऊपर आराम से इस शू को हम घिस दिया। तो दोस्तों, घिसने का बाद एक कट लगा हुआ जो रहते हैं, उसका अंदर भी कार्बन रहते हैं, उसको हम पतली सी स्क्रूड्राइवर की मदद से बिल्कुल साफ कर देते हैं। तो दोस्तों, सफाई करने का बाद ये ब्रेक शू दोबारा हम फिटिंग करेंगे और ये आवाज़ भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों, आपकी बाइक का फ्रंट वाली जो डिस्क ब्रेक पैड की आवाज़ को ख़त्म करना चाहते हो तो हमारी वीडियो आपके लिए। तो दोस्तों, आपको हमारी एक ही वीडियो पर फुल नॉलेज मिल जाएगा, इसीलिए वीडियो की एंड तक आपको ज़रूर देखना है। तो दोस्तों, चारी साइड का जो कार्बन था वो भी हम आराम से पतली सा एक स्क्रूड्राइवर देके सारे रिमूव कर दिया। तो हम कपड़े से सफाई कर लिया। देख लीजिए, हमारी ये जो ब्रेक शू है बिल्कुल नए जैसा चमकने लगा। ये 80 नंबर की ये रेती वाला पेपर है। तो दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, ये ब्रेक शू को दोबारा हम लगाएंगे। तो पहला हम स्क्रूड्राइवर की मदद से दोनों जो बुश लगा हुआ रहता है उसको थोड़ा अंदर खिसक के देना है। ये हम बड़े वाला जो एक स्क्रूड्राइवर हमने ले लिया, ये स्क्रूड्राइवर से हम थोड़ा ये बुश को दबा देंगे। अब हम इसका अंदर जितना भी दोस्तों मिट्टी वगैरह लगा हुआ है उसको हम स्क्रूड्राइवर से घिस के रिमूव कर रहा है। रिमूव करने का बाद हम थोड़ा इसमें मिट्टी का ऑयल देंगे। मिट्टी का ऑयल देके दोबारा इसको अच्छी तरह सफाई कर लेंगे। और मिट्टी का ऑयल जो लगा हुआ रहेगा तो दोस्तों उसको भी हम अच्छी से सफाई कर देंगे सूखा कपड़े से। तो दोस्तों आपको भी बिल्कुल
वैसे ही करना है वीडियो पर हमने जैसे दिखाया। तो हम ये देख लीजिए, दोबारा भी हम मिट्टी का तेल दे दिया। देने का बाद अच्छी से इसको सफाई कर लेते हैं। सफाई करने का बाद दोबारा दोस्तों हम जो ब्रेक पैड है दोस्तों, ब्रेक पैड को हम लगाएंगे। तो दोस्तों हमारी ये जो वीडियो है, वीडियो आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिए। ये जो लॉक वाला जो लॉक है दोस्तों, ये लॉक वाला जो सरिया है उसको हम थोड़ा बाहर निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसको भी थोड़ा हम घिस देंगे। घिसने का बाद दोस्तों हम इसमें थोड़ा ग्रीज लगा देंगे, क्योंकि ग्रीज जब भी इसमें लगाएंगे तो ब्रेक पैड बहुत ही अच्छे से एक काम करेगा, स्मूथली काम करेगा। तो थोड़ा हम प्लास की मदद से इसको थोड़ा घिस दिया। घिसने का बाद इसमें हम ग्रीज लगाएंगे। ग्रीज हम ये ले लिया। ग्रीज थोड़ा ये जो नट है दोस्तों, नट में हम थोड़ा ग्रीज लगा देते हैं अच्छी से। ग्रीज लगाने का बाद दोस्तों हम दोबारा इसको फिट करेंगे। तो दोस्तों ये ब्रेक पैड आपको मिल जाएगा नया। खरीदना चाहते हो तो दोस्तों ये ब्रेक पैड आपको मिल जाएगा 180 रुपये में, 120 रुपये में। और महंगा ले सकते हो दोस्तों 250-300 रुपये में भी आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको ये ब्रेक पैड खरीदना है, हमारी डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, वहीं से आप खरीदना चाहते हो तो खरीद सकते हो। ये ब्रेक पैड बिल्कुल नहीं बैठ रहा है, तो थोड़ा हम कोशिश करके देखते हैं, नहीं तो ये बुश को और भी दबाना पड़ेगा। तो दोस्तों हम थोड़ा ये लॉक को पहला लगा देते हैं। लगाने का बाद हम थोड़ा इसको स्क्रूड्राइवर की मदद से थोड़ा मार दिया। फिर हम स्क्रूड्राइवर देके हाथोड़ा मारेंगे, तब ये लॉक बिल्कुल अंदर चला जाएगा। तो दोस्तों इससे नहीं होगा तो फिर हम दोबारा जो बुश बाहर निकला हुआ है वो बुश को अंदर दबा देंगे। तो दोस्तों जो अभी तक हमारी चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों हमारी चैनल को लाइक सब्सक्राइब और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिए। हम साइकिल, मोटरसाइकिल, ई रिक्शा, इलेक्ट्रिक बाइक, इलेक्ट्रिक साइकिल, रिपेयरिंग, मॉडिफाइड ऑल वीडियो हमारी चैनल पर आपको मिलते रहेगा। तो दोस्तों ये ब्रेक शू तो बाहर निकल गया। फिर दोबारा हमें पिन को निकाल देंगे। निकालने का बाद हमें बॉक प्लस ले लेंगे। एक बॉक प्लस से ये बुश को अच्छी से अंदर दबा देना है। तो ये देख लीजिए शू नहीं बैठ रहा है। ये जो ब्रेक पैड है दोस्तों, डिश ब्रेक पैड नहीं बैठ रहा है, इसीलिए हमें बॉक प्लस ले लिया। ये प्लस की मदद से बुश को हम अंदर बिल्कुल दबा देंगे। दबाने का बाद ही हम ये ब्रेक पैड को अच्छे से बैठा पाएंगे। आप देख लीजिए बिल्कुल अच्छे से ब्रेक पैड बैठ गया। अब दोनों ब्रेक पैड को हम आराम से अंदर डाल देंगे। डालने का बाद पिन लगाएंगे। तो दोस्तों पिन लगाने का बाद एंड में हम लॉक पिन को लगा देंगे। लॉक पिन लगाना ज़रूरी है, नहीं तो आपका जो लोहे का जो सरिया जैसा लॉक रॉड लगा हुआ है, ये जो हम लगा रहा है, ये बाहर निकल जाएगा। तो इसीलिए आपको लॉक पिन को ज़रूर लगाना है। तो ये जो लोहे वाला लॉक है उसको हम लगा के थोड़ा इसको ज़्यादा मत मारिए। इसको थोड़ा बहुत आप स्क्रूड्राइवर को लगा के 2 हाथोड़ा मार देंगे तो बिल्कुल ये बैठ जाएगा। तो हमने बिल्कुल बैठा दिया। अब इसको घुमा के देखते हैं कहाँ पे होल करा है। ये रॉड के अंदर एक छोटा सा होल है दोस्तों। होल में आपको जो लॉक पिन लगा हुआ रहते हैं दोस्तों, वहीं पे हम लॉक पिन को लगाएंगे। लॉक पिन लगाने का बाद दोस्तों हम दोबारा ये डिस्क ब्रेक मशीन को हम फिट करेंगे सस्पेंसर के साथ। ये सस्पेंसर की राइट साइड में रहते हैं और किसी बाइक का दोस्तों लेफ़्ट साइड में भी रहते हैं, लेकिन छोटा मोटा जितना भी बाइक है वो सारे बाइक का राइट साइड में रहता है। और रॉयल एनफील्ड बुलेट का रहते हैं दोस्तों लेफ़्ट साइड में। तो लॉक पिन को हम थोड़ा नोज प्लस से घुमा के उसका होल को बाहर की तरफ ले आया दोस्तों। अब थोड़ा हम कपड़े से साफ कर लिया। साफ करने के बाद थोड़ा और भी हम घुमाते हैं, क्योंकि लॉक का जो पिन का होल है वो नहीं आया। अब तो आ गया दोस्तों। हम लॉक पिन को आराम से लगा दिया।
तो दोस्तों अब ध्यान से देखिए, ये ब्रेक पैड बिल्कुल ही अच्छे से फिटिंग हो गया। अब हम ये ब्रेक मशीन को हम लगाएंगे। तो ये डिश मशीन आपको 3 से 4 हज़ार रुपये में मिलेगा। अलग अलग कंपनी का अलग अलग प्राइस है दोस्तों, 2-2.5 हज़ार में भी आपको मिल जाएगा। ये महंगा भी है, सस्ते भी है, आप जैसा मर्जी आप खरीद सकते हो। तो दोस्तों मुझे तो लगता है ये ओरिजिनल जेन्युइन कंपनी का लेना ही बहुत ही फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि ये ज़्यादा दिन तक चलेगा और टूटने का कोई चांस नहीं रहते। तो दोस्तों फाइनली जो हीरो कंपनी का ग्लैमर बाइक है दोस्तों, बाइक का डिश पैड कैसे सर्विस करें हम स्टेप बाय स्टेप सर्विस करके आपको दिखाया। और ये 12 नंबर की स्पैनर से फाइनली ये मशीन को हम सस्पेंसर के साथ अटैच करके कर दिया। तो अब हम दोस्तों ये चक्का को घुमा के ब्रेक मार के आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों फाइनली हीरो कंपनी का ग्लैमर मोटरसाइकिल का डिश पैड सर्विस करना हमारी फाइनली कंप्लीट हो गया। अब इसको हम घुमा के दिखा रहा है दोस्तों, बिल्कुल ही स्मूथली ब्रेक धर रहा है। तो हम दोस्तों हमारी वीडियो यहीं पे ही ख़त्म करते हैं। हम मिलेंगे फिर दूसरा कहीं नया वीडियो लेके। तो ये हमारी हीरो कंपनी का ग्लैमर बाइक है दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा बाइक है, बहुत ही स्मूथली चलते हैं, इसका माइलेज भी बहुत ही अच्छे है दोस्तों। वीडियो हमारी हम यहीं पे ही ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो लेके। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।